हेलो दोस्तों, मैं राहुल, आप सारे लोगों का दोस्त। तो दोस्त कैसे हैं? उम्मीद करेंगे अच्छे होंगे। तो जैसे बहुत कोई लोग गाड़ी चलाते हैं, कंफर्टेबल नहीं होते हैं, तो इसमें ये जो देख रहे हैं आप स्विच नीचे दिया हुआ है, ये बटन टाइप का है। ये जैसे अप डाउन करेंगे, जैसे नीचे किए ये लॉक खुल गया। ये अभी आप स्टायरिंग को क्या कर सकते हैं ना, ऊपर नीचे कर सकते हैं। जैसे देखिए अभी नीचे है, गोल गोल घूम रहा है, ऊपर करके इसको लॉक कर सकते हैं। तो ये जो है ना कि जैसे अप डाउन करके कोई भी ऊंचा रहता है, लंबा छोटा रहता है, तो उसके लिए ये मैनेज कर सकते हैं। और इसको ऐसे करके लॉक कर दीजिएगा ताकि ये लॉक हो जाएगा और ये कंफर्टेबल में चला सकता है। बाद बाकी दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा है तो कमेंट कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। थैंक यू, ऑल द बेस्ट।